Now let's get back to the next concept, ATP binding cassette. Okay, ये एक नया important concept है, ATP binding cassette, which is called as ABC transporter, called as ATP binding cassette, which is also called as ABC transporter. Usually questions are asked regarding what is the full form of ABC transporter. Okay, so A means ATP, B means binding, C means cassette. So remember this, ATP binding cassette. Cassette because this is going to be a complex containing different subunits. Hence it is called as a cassette. And ये जो transporter protein has a domain जहाँ पे वो ATP bind कर सकता. Hence it is called as ATP binding cassette. So ये जो shock sensor system है, many of them use these ATP binding cassettes or ABC transporters for transporting their solutes inside the cell. ये जो ABC transporters आपको bacteria से लेके humans तक आपको मिलेंगे. So this is widely present in different organisms. Now as I mentioned, it is called as cassette. Cassette means something which is a complex containing more than one subunit. So this ABC transporter जो होता है, it is containing four subunits. ABC transporters contain four subunits. उसमें से दो ऐसे subunits जिनका नाम है A और C. See now don't confuse this with this ABC. This ABC is capital and the name of the subunit is small letter. Means both of them are different. ठीक है? ये small letter वाला ABC जो है, it is the name of the subunit of this capital ABC. Got it? Coming back, so ABC transporters के दो four subunits होते हैं. उसमें से जो two subunits है, they are non-identical because एक का नाम A है और एक दूसरा C है, तो दोनों अलग है, non-identical, they are different and they are hydrophobic. Fine. Then you have two more subunits of B. So this B subunits are identical because you have two B. You have two B and it is hydrophilic. And it is having a domain to bind a nucleotide जहाँ पे वो ATP bind कर सकता है, because उसका नाम क्या है, ATP binding cassette. So ये जो ABC transporter protein है, ये total कैसे होगा, इसके पास चार subunit है. So it has four subunit and the first you have is your A here. Okay, there is A. Then you have the subunit called as B. एक और सबयूनिट है बी एंड देन यू हैव अनदर सबयूनिट इज कॉल्ड एज सी. इस तरह से रहता है ये ट्रांसपोर्टर प्रोटीन. ठीक है? और यहाँ ये कहाँ पे होते हैं, दे आर फाउंड इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ये ट्रांसपोर्टर प्रोटीन इज गोइंग टू बी लाइक दिस, इट इज हैविंग फोर सबयूनिट, इट हैज टू नॉन आइडेंटिकल, ए एंड सी आर नॉन आइडेंटिकल, दे आर डिफरेंट एंड दे आर हाइड्रोफोबिक. हाइड्रोफोबिक होने की वजह से ये क्या कर रहे हैं, आपके लिपिड बायलेयर से इंटरेक्ट कर रहे हैं. लेकिन ये जो बी है, दो सबयूनिट है, दोनों आइडेंटिकल, दोनों सेम है, ये हाइड्रोफिलिक है एंड इट इज इनसाइड. इट इज नॉट इंटरैक्टिंग विद द लिपिड बायलेयर बट इट इज इंटरैक्टिंग विद द नियर बाय सबयूनिट. सो दिस इज हाउ ये ट्रांसपोर्टर प्रोटीन होते हैं. नाउ क्वेश्चन इज व्हाई वी आर लर्निंग अबाउट दिस एटीपी बाइंडिंग कैसेट और एबीसी ट्रांसपोर्टर्स. द रीजन इज आई टोल्ड विल बी लर्निंग अबाउट टू सोल्यूट्स विच आर ट्रांसपोर्टेड बाय दिस मैकेनिज्म. करेक्ट? वन सोल्यूट वी हैव ऑलरेडी लर्न, दैट इज माल्टोस. सेकेंड यू आर गोइंग टू लर्न अबाउट द नेक्स्ट सोल्यूट विच इज कॉल्ड एज हिस्टिडिन, विच इज एन अमीनो एसिड. अमीनो एसिड हिस्टिडिन ट्रांसपोर्ट भी बाइंडिंग प्रोटीन्स के थ्रू होता है. इट इज ऑल्सो थ्रू द शॉक सेंसिटिव सिस्टम. तो उसके लिए यहाँ पे एबीसी ट्रांसपोर्टर्स के थ्रू ट्रांसपोर्ट होगा. हेंस वी आर लर्निंग अबाउट द एबीसी ट्रांसपोर्टर्स. नॉट इट अंडरस्टूड एबीसी ट्रांसपोर्टर्स? पर्टिकुलर स्लाइड जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट, इज फॉर एक्स्ट्रा रीडिंग. गो थ्रू दिस व्हेन आई विल डायरेक्टली डिस्कस द डायग्राम. दिस इज अबाउट द हिस्टिडिन अपटेक. इसके स्टेप वाइज है, दिस कैन बी हेल्पफुल फॉर राइटिंग द एक्सप्लेनेशन. Let me move ahead to the diagram because यहाँ पे आप सब डिटेल में डिस्कस करेंगे. This here, this particular area over here, जो marking, this is your OM मतलब outer membrane और ये जो inside है यहाँ पे, this is your cell membrane, that is plasma membrane. So इससे आप imagine कर लोगे कि ये जो region है, this exactly this particular region, which is called as the periplasm.
Okay, this is outer membrane, this is periplasm, and this is the inside cell membrane. Okay, now having understood that, let's now learn in detail about exactly transport yahan pe kaisa hota hai. Nothing difficult to learn because we already know. Things same hi, concept same hi rahega. Okay, now here we have the histidine over here, which is outside the cell. Histidine abhi cell ke bahar hai. It's going to cross the outer membrane through a fluorine pore. Okay, the name of this protein number 1 yahan pe is called as porine. Porine ek pore ke through andar aa jata hai. Maltose ka pore ka naam kya tha? Lambi pore. Aur isko bolenge porine pore. Okay, once it is inside the periplasm, what is the next step? It has to bind to its respective binding protein. So yahan pe histidine ka jo binding protein hai uske sath bind hota hai. जैसे ही ये बाइंडिंग प्रोटीन के साथ बाइंड होगा, दिस बाइंडिंग प्रोटीन इज गोइंग टू अंडरगो कॉन्फर्मेशनल चेंज. कैन यू सी द बाइंडिंग प्रोटीन का शेप चेंज हो गया है. नाउ व्हाई इट अंडरगोस कॉन्फर्मेशनल चेंज? बिकॉज नाउ इट हैज टू गो एंड इंटरैक्ट विद द ट्रांसपोर्टर. ट्रांसपोर्टर जो प्रोटीन है, किधर होता है? वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, उसके साथ इंटरैक्ट करना है. इसलिए क्या हो गया? कुछ कॉन्फर्मेशनल चेंज हो गया. अब यहाँ पे ध्यान दो, दिस इज द ट्रांसपोर्टर प्रोटीन हियर. कैन यू सी ए एंड टू बी एंड सी? ओके, दिस इज हाउ एग्जैक्टली दिस इज कॉल्ड एज योर ए बी सी ट्रांसपोर्टर और योर ए टी पी बाइंडिंग कैसेट्स, हैविंग वन ए सब यूनिट, वन टू बी सब यूनिट एंड अगेन वन सी सब यूनिट. ठीक है, दिस बाइंडिंग प्रोटीन जिसका कॉन्फर्मेशनल चेंज हो गया है, जिसने हिस्टिडीन के साथ बाइंड किया है, वो यहाँ पे आ जाएगा. नाउ इट विल इंटरेक्ट विद द बी सब यूनिट. सी, दिस इज एग्जैक्टली हाउ यू नीड टू ड्रॉ द डायग्राम. ठीक है, इट इज इंटरेक्टिंग विद योर बी सब यूनिट एंड देन वन ये इंटरेक्शन की वजह से क्या हो जाएगा? आपका जो ट्रांसपोर्टर प्रोटीन है, इट विल अंडरगो कॉन्फर्मेशनल चेंज. फर्स्ट क्या हो गया था? जैसे ही बाइंडिंग प्रोटीन आपकी हिस्टिडीन से बाइंड करता है, इट अंडरगोस कॉन्फर्मेशनल चेंज. और वंस दिस कॉम्प्लेक्स, विच कॉम्प्लेक्स? द बाइंडिंग प्रोटीन हिस्टिडीन कॉम्प्लेक्स इंटरेक्ट करेगा आपके ट्रांसपोर्टर के साथ. तो नाउ ट्रांसपोर्टर इज गोइंग टू अंडरगो कॉन्फर्मेशनल चेंज, जिसकी वजह से ये जो बी कॉम्प्लेक्स है ना, बी कॉम्प्लेक्स यहाँ से ओपन होगा. तो इस तरह का एक स्ट्रक्चर बनेगा. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड? This is your A, this is your B, this is another B, and this is C. But here, because of the conformational change, the pore has been, or the gate has been opened, so that your maltose can get inside the cytoplasm. ठीक है, और एक बार इधर ध्यान दो, जैसे ही माल्टोज सेल के अंदर चला गया है, आपका बाइंडिंग प्रोटीन का कॉन्फर्मेशन वापस प्रीवियस बिफोर बाइंडिंग के पहले कैसे था ना, वैसे हो गया. ठीक है, तो ये जो कॉन्फर्मेशनल चेंज था, ये तभी होता है जब उसने हिस्टिडीन को बाइंड करके रखा था. जैसे ही हिस्टिडीन सेल के अंदर रिलीज हो जाएगा, इट विल कम बैक टू इट्स ओरिजिनल स्ट्रक्चर. नाउ सिंस इट इज एक्टोट्रांसपोर्ट, यू रिक्वायर एटीपी टू ब्रोकन डाउन. यहाँ पे हम बेसिकली एटीपी लिखेंगे, हम यहाँ पे एक्स नहीं लिखेंगे जैसे हमने माल्टोस में लिखा था, बिकॉज इट इज स्पेसिफिकली एटीपी. Because that is why it is having the name ATP binding cassette. Because ये जो आपके B सब यूनिट है, इसमें एक ऐसा रीजन है जहाँ पे वो ATP को बाइंड करेगा, वहाँ पे ATP ब्रोकन डाउन होगा टू ADP प्लस PI, जिसकी वजह से एनर्जी रिलीज होगी और उस एनर्जी से हमने ट्रांसपोर्ट किया हिस्टिडीन को सेल के अंदर. Got it? And now once this entire process is finished, you can see your ABC transporter will also return to its normal structure, normal shape. यहाँ पे जो उसने conformational change undergo किया था to take your histidine inside, it comes back to its original position once your histidine goes inside the cell. Okay, so this histidine transport is understood. Let me just quickly go for a revision. Histidine present यहाँ पे cell के बाहर होता है. Histidine एक फोरिन पोर के थ्रू वो सेल में आउटर मेम्ब्रेन को क्रॉस करके पेरिप्लाज्म में आ जाता है. जैसे ही वो पेरिप्लाज्म में आता है, वो फाइंड करेगा बाइंडिंग प्रोटीन से, और जैसे इन दोनों की कॉम्प्लेक्स बनेगी, आपका जो बाइंडिंग प्रोटीन है, बाइंडिंग प्रोटीन विल अंडरगो कॉन्फर्मेशनल चेंज. तो उसका कॉन्फर्मेशन या फिर उसका शेप चेंज हो जाएगा, जिसकी वजह से अब ये कॉम्प्लेक्स जाके इंटरेक्ट करेगी आपके ABC ट्रांसपोर्टर से.
तो जैसे ही वो इंटरेक्ट करेगी क्या हो जाएगा, आपके जो ट्रांसपोर्टर है इट विल अंडरगो कन्फॉर्मेशनल चेंज, जिससे आपका ये जो पोर है वो पोर ओपन होगा और यहाँ पे जो हिस्टिडिन है सेल के अंदर रिलीज होगा, और इसके बाद क्या होगा, आपका बाइंडिंग प्रोटीन ओरिजिनल स्ट्रक्चर में वापस आ जाएगा और यहाँ पे एटीपी ब्रोकन डाउन होता है तो रिलीज एनर्जी. वंस दिस प्रोसेस इज डन अगेन योर ट्रांसपोर्टर कम्स टू इट ओरिजिनल पोजिशन.